हाय फ्रेंड मोर सबको नमस्कार। आपण माने भल थी सब भल से रह क्या करमा एंता गुटे गुटे कहानी पढ़सी लुकर जेते ही आसबार पढ़सी क्या करब सब भल से रह भाई मैंने है देख यहाँ तो मुई फाइनाली तमिलनाडु रे अच्छे। हाँ तमिलनाडु रे मुई काम करसी पूरा फाइनाली एक्चुअली रे मु तमिलनाडु रे काम करसी आरो तमिलनाडु एका मुई बहुत दिन भी रहनी न याडा रहसी तमिलनाडु रेटा बहुत भल लागसी। तमिलनाडु भी भल लागसी सब भल लागसी। जे भाई मैंने आसुथब तो तमिलनाडु जानूथब केनता लागसी तमिलनाडु काଣା करा पड़सी सब तो जानिछ आर काଣା कहमी जे जानिथिब तो जानिछ आर काଣା करमा आज तो यहाँ काଣା छुट्टी होइछे आमे आमर कंपनी ऑडिटिंग आसी ड्यूटी नहीं आमे बट कंपनी शिफ्ट नहीं करूँ कंपनी रूम रे नहीं रहूँ आमे बाहर रूम रे रहसु एक्चुअली रे बाहर रूम रे रहसु भड़ा रे रहसु भड़ा रू आर क्या करमा एटा भड़ा रूम रे रही गई काम कुमा करी जासु आर बस रे जिबार पड़सी बहुत हालत राति आसी क्या काम करसु केते काଣା करसु एंदा तुमको गुटे दिन मुई देखामी मुई क्या करसी काଣା करसी एंदा बहुत टे देखामी केभे केभे बाकी देखामी जरूर देखामी किसी दिन भितरे देखे देमी तुमको एंता वीडियो माने सबू टे देखामी और सब भल थी भाई मैंने भाईर चैनल के सब्सक्राइब करो मोर भाई मैंने क्या करब गुड़िया गुड़ी चावले भी वीडियो बनावार पड़सी टे और क्या करमा चैनल टे खोलीछे भाई तो देखु तुम्हें यार काଣା कहमी तुमको हेन्ता गोटे जगह देखानी आम जेनटा बोलसु आम सेन टिके लुहा लुही उठासु आम जिम सेंटर बोलसु ताकि एंता गोटे छोट रूम टे सेटा लोकल रूम टे से जगह तुमको देखामी सेन लुहा लुही टिके उठासु किसी कम सामान रखीजु कम सामान रे तार माने एंटरटेनमेंट करसु टिके हेतिन भी ठीक अच्छे। हाँ मोर भाई मैंने देख बने रहो मैं मुई देखामी मुई फाइनाली आमर जिम सेंटर क्वार्टर के आसी गनी तार माने तुमको देखामी तार ओडामी जिम है पूरा तार ओडामी यार कला कला कर देखामी देखो आमर इटा जिम सेंटर आम एना जिम सेंटर आम इटा बोलसु हाँ एटा छुआ छुआ आलू हालू हिटी उठासु हला एटा संध्यार 6 हेलान संध्यार 6 हो गलान से लाइट फाइट टिके नहीं न तो पहले लाइट फाइट नहीं दिसे किसी टिके नहीं दिसे बाकी देख यहाँ उठामु ऐसे एंतार उठासु टाँगसु बहुत कथा कहसु बहुत दिन आम जिम सेंटर देख पूरा एडगिटा है बढ़िया सी न क्या करमा एबे तो उठे नहीं हुए बाकी किसी समय पर टे पछा टे भी उठा पछा टे उठे उठारी आम वीडियो तो बनाऊँ पचे तो भात रांधु तुमको देखामी भात जिन दिन स्पेशल बेले चिकेन है चिकेन फिकेन जाना होता ए तो शनिवार आम के उठे पूरा भल वीडियो मुझे बनामी आर आपण मन को मुझे देखामी लेकिन भाई चैनल सब्सक्राइब करबो शेयर करबो बेल आइकन दबा एंता वीडियो देखाबार लगी ब्लॉग चैनल भाई तमिलनाडु रेटा भल भल जिनिस भी देखामी बाहर फार बुली गले पूरा अपन मन को भल भल जिनिस देखामी। नमस्कार।